दोस्तों हमारे बचपन में और अब भी हमारे फैमिली में कोई तो एक ऐसा व्यक्ति है जो एक कार के इंजन की तरह रात को सोते समय खर्राटे लेता है और बाकी के घर वालों का सोना हराम कर देता है। लेकिन क्या ये खर्राटे भरने वाला व्यक्ति आप खुद तो नहीं? दोस्तों क्या आप जानते हो कि खर्राटे लेने की वजह से बहुत सारी गंभीर बीमारियां हो सकती है, जैसे कि हार्ट अटैक की वजह से मौत और स्ट्रोक भी हो सकता है, जिससे लकवा मार सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, इस तरह की गंभीर बीमारियां हो सकती है खर्राटों की वजह से। तो दोस्तों अब आपको मायूस होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि आज हम देखने वाले हैं कि खर्राटों का क्या इलाज है और इससे कैसे बचा जाए। सब्सक्राइब कीजिए थिंक ऑक्सिन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए मेडिकल साइंस की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वेलकम टू थिंक ऑक्सिन, मैं हूँ डॉक्टर रूपल और मेड डाइजेस्ट के नए एपिसोड में दोस्तों आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों सोते वक्त सांस के साथ तेज आवाज और वाइब्रेशन आना खर्राटे या स्नोरिंग कहलाता है। खर्राटे लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब ये बीमारी का रूप ले लेती है तो बहुत ही गंभीर समस्या बन जाती है। कई बार दोस्तों खर्राटे हल्की आवाज में आते हैं, लेकिन अक्सर ये आवाजें इतनी तेज और कठोर होती है कि साथ सोने वाले व्यक्ति की नींद उड़ा देती है। खर्राटों का इलाज समय पर न किया जाए तो ये स्लीप एपनिया की वजह बन सकता है। ज्यादातर लोगों को लगता है कि खर्राटे आने की वजह ज्यादा थकान है, इसलिए वो इसे अनदेखा कर देते हैं। इससे समस्या और भी ज्यादा गंभीर हो जाती है। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट आना ही खर्राटे आने का ही मुख्य वजह है। सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। शरीर में ऑक्सीजन कम होते ही दिल को ऑक्सीजन के लिए ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। जब ये समस्या बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। चलिए इन पर एक नजर डालते हैं। दोस्तों खर्राटे या स्नोरिंग के दो कारण होते हैं, एक है फिजिकल कारण और दूसरा है टेम्पररी कारण। स्नोरिंग के फिजिकल कारणों में वो कारण है जो किसी भी तरह की फिजिकल डिफॉर्मिटी की वजह से हमारी श्वास की नली को छोटा कर देते हैं। तो स्नोरिंग के मेन फिजिकल रीजंस इस प्रकार से है। पहला रीजन है दोस्तों गले के पिछले हिस्से के नैरो हो जाने पर ऑक्सीजन बहुत नैरो जगह से होती हुई जाती है, जिससे आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं, इसी से खर्राटे आते हैं। दूसरा है कई बार लोग पीठ के बल सोते हैं, जिससे जीभ पीछे की तरफ हो जाती है। दोस्तों तालू के पीछे यूव्यूला होता है। दोस्तों यूव्यूला एक ऐसा मांस का टुकड़ा है जो अपनी तालू के पीछे लटका हुआ रहता है। तो जब हम पीठ के बल सोते हैं तो जीभ पीछे की तरफ पर जाकर लग जाती है, जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट आने लग जाती है, जिससे सांस के साथ आवाज और वाइब्रेशन होने लगता है। नीचे वाले जबड़े का छोटा होना भी खर्राटे आने का एक कारण हो सकता है। जब व्यक्ति का जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर उसकी जीभ पीछे की तरफ हो जाती है और सांस की नली को ब्लॉक कर देती है। ऐसे में दोस्तों सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, जिसके कारण वाइब्रेशन होता है। दोस्तों नाक की हड्डी टेढ़ी होना और उसमें मांस बढ़ा हुआ होना, इसमें भी सांस लेने के लिए बहुत सारा प्रेशर लगाना पड़ता है और स्नोरिंग होता है। दोस्तों स्नोरिंग के टेम्पररी कारण भी हो सकते हैं, जो कुछ मामूली ट्रीटमेंट लेने से या सिर्फ थोड़े समय के लिए ही व्यक्ति को स्नोरिंग है और थोड़े समय के बाद वो पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। और स्नोरिंग के दोस्तों टेम्परेरी कारण इस प्रकार है, कई बार प्रेगनेंसी में वजन बढ़ने या सोने की स्थिति सही न होने पर भी खर्राटे आते हैं। ऐसे में करवट लेकर सोना चाहिए। दोस्तों नाक में कफ या इन्फेक्शन की वजह से नाक ब्लॉक हो जाता है, गले में खराश कफ जम जाता है, टॉन्सिल्स या एडिनॉइड्स में सूजन और इन्फेक्शन की वजह से भी स्नोरिंग हो सकता है। दोस्तों हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स में भी स्नोरिंग की समस्या होती है। धूम्रपान करने वाले व्यक्तियों में खर्राटे लेने का प्रमाण सामान्य व्यक्तियों से दुगना होता है। ऐसे व्यक्तियों में श्वास नलिका यानी कि ब्रीदिंग एयरवेज में सूजन आने से श्वास मार्ग में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। दोस्तों स्नोरिंग या खर्राटे को ठीक करने के लिए कुछ घरेलू उपचार है और कुछ मेडिकल उपचार है। अगर आपको थोड़े समय से ही स्नोरिंग की समस्या है तो आप कुछ घरेलू उपचार से स्नोरिंग को ठीक कर सकते हो, लेकिन अगर आपको स्नोरिंग की समस्या बहुत लंबे समय से है तो आपको एक प्रोफेशनल की मदद लेनी चाहिए। तो पहले हम देखते हैं कि स्नोरिंग के कुछ घरेलू उपचार क्या है। दोस्तों उनमें शामिल होता है कि सोने की पोजीशन को बदलना, नशे वाले पदार्थों से दूर रहना, तकिए के कवर को बदलते रहना, क्योंकि तकिए के कवर में बहुत सारे बैक्टीरिया और डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, जिसकी एलर्जी की वजह से आपका नाक ब्लॉक हो सकता है और आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। दोस्तों रात के समय में हल्का खाना खाइए ताकि डाइजेशन में आसानी हो।
क्योंकि अगर थोड़ा सा भी इनडाइजेशन हो जाता है जिससे आपको एसिडिटी बढ़ जाती है और इसकी वजह से दोस्तों सांस लेने में आपको तकलीफ हो सकती है। दोस्तों योगा का आप इस्तेमाल कर सकते हो, खास करके प्राणायाम या फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस आप कीजिए, बहुत सारा पानी पीजिए, डिहाइड्रेशन को अवॉइड कीजिए। दोस्तों पीठ के बल सोने के बजाय आप करवट लेकर सोइए, इससे सांस की नली में रुकावट नहीं होती। सोते समय सिर को थोड़ा ऊंचा करके सोइए, इससे आपकी जीभ और सांस की नली में रुकावट नहीं आएगी। अगर खर्राटे आने का कारण ज्यादा वजन है तो समय रहते ही वजन को कंट्रोल कीजिए। नियमित योग और एक्सरसाइजेस करने से वजन को कंट्रोल किया जा सकता है। अगर आपका नोज ब्लॉक्ड है तो नोज ड्रॉप्स का इस्तेमाल कीजिए। आप चाहे तो विक्स डालकर स्टीम भी ले सकते हैं। आपका दोस्तों ब्लड प्रेशर नॉर्मल यानी कि 120/80 रखने की कोशिश कीजिए। दोस्तों खर्राटे या स्नोरिंग अगर आपको लंबे समय से है तो खर्राटे का इलाज खर्राटे किस कारण आ रहे हैं इस पर निर्भर करता है। दोस्तों खर्राटों की समस्या कम करने के लिए मुंह में दांत पर रखने के लिए एक डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है जिससे सोते समय जबड़ा आगे की ओर आ जाता है। जिन व्यक्तियों में खर्राटे की समस्या ज्यादा प्रमाण में नहीं है उन्हें इस उपकरण से लाभ मिल सकता है। दोस्तों ये डिवाइस Amazon पर अवेलेबल है और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दूसरा एक डिवाइस आता है दोस्तों जिसे कहा जाता है नेजल CPAP यानी कि कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर डिवाइस। इस डिवाइस का उपयोग किया जाता है जिससे ब्रीदिंग एयरवेज का ऑब्स्ट्रक्शन दूर किया जाता है। ये भी उपकरण दोस्तों Amazon पे मिलता है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। दोस्तों बहुत बार अगर आसानी से स्नोरिंग ठीक नहीं होता तो ऐसे में सर्जरी भी की जाती है। ये सब सर्जरी इसलिए की जाती है ताकि श्वास की नली या अपने ब्रीदिंग एयरवेज ओपन और किसी भी तरह का ब्लॉक निकल जाए ताकि आसानी से सांस ले सके और सांस लेने में कोई रुकावट ना आए। तो पहला है दोस्तों टॉन्सिलेक्टमी जिसमें टॉन्सिल्स का ऑपरेशन द्वारा टॉन्सिल्स को निकाला जाता है। दूसरा है एडेनोइडेक्टमी, ये टॉन्सिल्स की तरह ही एक प्रकार की सर्जरी है। तीसरा है यूव्युलेक्टमी जिसमें तालू के पीछे का मांस का टुकड़ा को ऑपरेशन द्वारा निकाला जाता है। चौथा है दोस्तों डिविएटेड नेजल सेप्टम करेक्शन जिसमें ऑपरेशन के द्वारा नाक में बढ़ी हुई हड्डी को काट कर निकाल दिया जाता है। पांचवा ऑपरेशन है एक्सिजन ऑफ नेजल पॉलिप। इस ऑपरेशन में नाक के अंदर किसी भी प्रकार की गांठ हो उसे निकाला जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा अगर आपको खर्राटे की समस्या हो तो आपको मायूस होने की कोई जरूरत नहीं। आप स्नोरिंग के लिए घरेलू नुस्खे ट्राई कर सकते हो या फिर अगर आप ऑपरेशन भी कराना चाहो तो ये ऑपरेशन 5,000 से लेके 7,500 तक के खर्चे में हो जाता है और इस प्रकार के ऑपरेशन के लिए सिर्फ एक ही दिन हॉस्पिटल में रहना होता है। अगर आपको इसके बारे में और कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट्स में लिखकर जरूर भेजिए। अगर खर्राटे या स्नोरिंग के बारे में आपको कुछ सवाल है तो वो भी मुझे कमेंट्स में लिखकर भेजिए, मैं उनका जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस गोले को क्लिक कीजिए। कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर और गुड नाइट।